खम्मा गणिसा आज मैं बनाई हूँ मारो चैनल देसी अंदाज में पानी पूरी। देखो बच्चा चटकारा ले पानी पूरी खा रहा है। मैं बहुत ही ज़्यादा और फुली फुली पानी पूरी बनाई हूँ सा। पानी पूरी में डाला आपा आलू को तैयार मसालो और पुदीना को पानी डाला सा और इमली को पानी, खजूर को खट्टो मीठो पानी। बहुत ही स्वादिष्ट बनी है सा। खाओ चटकारा लेन।